आज किसी का फार्म हाउस में गए थे तो जाके देखे कि बहुत सारा जैक फ्रूट्स का पेड़ है। अभी बहुत जंगल हो गया है तो अभी मतलब बारिश भी नहीं हुआ ना, तो वैसे बहुत सारा जैक फ्रूट पक के नीचे गिर के पूरा ख़त्म हो गया है। तो ये बोला कि थोड़ा ऊपर जा पाएगा, तो हम इससे पूछे कि तू चढ़ पाएगा कि नहीं, तो वो बोला हाँ मेरे को आता है। तो हम बोला ठीक है चल ऊपर 3-4 उतार ले, और जिसका फार्म हाउस में उसका उसको भी भेजना पड़ेगा। लेकिन ये बहुत हार्ड है जैक फ्रूट, इसको इसको कार्बाइड से पहले पकाना होगा, फिर ही खाने लायक होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ शेयर करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।